ये गाइस टाटा अल्ट्रोज की है और वो है टाटा अल्ट्रोज गाड़ी। फर्स्ट ऑफ ऑल इसको मैं कर लेता हूँ ओपन। ये ओपन हो गई। कल क्या तो बारिश की वजह से टायर गंदे हो रखे हैं, पूरी कार गंदी हो रखी है, वॉश नहीं कराई अभी तक तो मैंने को। चलते हैं इसके अंदर एक बार। धूप के कारण पूरी गर्म हो रखी है कार। पीछे फिल्में जो है वो लगाई नहीं कूलिंग वाली। तो भाई रात वाला सीन बता देता हूँ क्या हुआ। कार तो मैंने कर दी थी लॉक, पहले से स्टार्ट कर देता हूँ। ये वो स्टार्ट। कल हुआ यूं कि रात को इसका यार बीप बजते रही कार की यार, पता नहीं क्यों। पूरी तरह से लॉक थी कार फिर भी, या तो कोई कुत्ता बिल्ली वगैरह आ गया होगा, इसलिए बीप कर रही थी रात को। एंड बीप इसने 5-6 बार करा होगा रात को। एंड पहला बीप था आई थिंक 12:30 के करीब इसने करा था। पता नहीं क्यों करे थे भाई, या तो कोई बिल्ली बुल्ली छलांग मार गई होगी इसके ऊपर। बट इसको हम साइलर को ना, जो साइलर होता है बीप होता है कुछ भी होता है, तो उसको पूरी तरह बंद कर देंगे। पहले तो हम खोलेंगे इसका ये आगे वाला हिस्सा खोल देंगे। ये ओपन हो गया, बंद कर देते हैं। तो देखते हैं कहाँ पे होता है वो जुगाड़। पूरी तरह परमानेंटली बंद हो जाएगा भाई वो। तो इसको यहाँ से करते हैं ओपन। अरे यार सफाई नहीं करके गाइस मैंने, काफ़ी टाइम हो गया। एक सेकेंड इसको लगा लेता हूँ यहाँ से। हाँ तो ये है गाइस इंजन इसका। बारिश में लेके गया था बारिश को। तो गाइस बता रहा था मैं, ये इसका जो बीप है वो परमानेंटली कैसे बंद करें। जो बार बार आवाज़ करती है, पूरी तरह से लॉक होती है गाड़ी, फिर भी ऐसे लगता है कि कोई, मेरे को तो रात को ऐसे ही लग रहा था कोई चोर तो नहीं आ गया या कोई बिल्ली कुत्ता होगा पास में, बट कोई नहीं था। 2-3 बार चेक करा मैंने। तो गाइस ये जो है ना, यहाँ पे हम इसको लगाते हैं स्टैंड सा, तो इस साइड में होता है ये बटन। तो ये जो है ना, यही होता है जो बीप का काम करता है। तो इसको हम निकाल देंगे। ये जो इसके वायरिंग है, यहाँ से इसको बाहर की तरफ पुल करेंगे तो ये इजीली निकल जाएगा। निकल जा भाई, टाइट है थोड़ा ये वाला। ये निकल गया गाइस। ये इसकी वायरिंग है बीप वाली। तो मैंने यहाँ से इसको निकाल दिया है। तो गाइस यहाँ से निकालने के बाद इसको सेफली रख दो, यहाँ यहीं पे रख दो। तो गाइस जो बार बार बीप करती है गाड़ी लॉक होने के बाद भी, या कुछ चोर वगैरह आ गया फिर ये बीप वगैरह करती है, कुछ भी यहाँ पे को वॉश कर रहे हो, यहाँ पे अगर आपने इसके ऊपर यहाँ पे कुछ रख दिया या स्लैब कर दिया, कुछ भी भारी चीज़ रख दी, तो ये बीप करने लग जाती है। फिर इसको ना की से लॉक या अनलॉक करना पड़ता है, फिर ये बंद होगा। तो अभी हमने क्या करा है, इसका वायरिंग जो है वो वाला निकाल दिया है, ये वाली जो होती है। एंड अब ये परमानेंटली बंद हो जाएगा वो। एंड मैं आपको अंदर से दिखा देता हूँ, कोई साइन वगैरह तो नहीं आया गया इसका, निकालने से कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होती। तो इसको ऊपर बंद कर देता हूँ। ये देख लो गाइस, निकली हुई है वो दोनों प्लग जो हैं। तो अभी इसको कर देते हैं बंद। तो अभी होगी बंद। अंदर जाके मैं फिर से आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। कोई इंजन वगैरह का साइन या कुछ और साइन वगैरह तो नहीं है यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा। तो यहाँ से इसको कर लेते हैं स्टार्ट।
ये होगी स्टार्ट। वही जितने भी साइन आप देख सकते हो, ये है सीट बेल्ट का, नीचे वाला हैंड ब्रेक का है। ये हैंड ब्रेक पुल खोल दूंगा तो ये भी बंद हो गया, बाकी वो सीट बेल्ट का है। और कोई भी निशान वगैरह अपने को देखने को नहीं मिल रहा। अभी मैंने सीट बेल्ट लगा दिया तो वो निशान फिर से आ गया। बाकी एकदम ओके है। कोई अब भाई मैंने वो प्लग सा निकाल दिया तो बीप वगैरह करना बंद हो जाएगा। अगर आपकी कार में भी ऐसी दिक्कत आ रही है तो आप वो दोनों प्लग निकाल सकते हो, ताकि आपको बार में परेशानी ना हो, पड़ोस में परेशानी ना हो आपके कार की वजह से, एंड आपके बार बार मेरी तरह नींद ना टूटे। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं कोई अगली वीडियो में। ये बताना चाह रहा था मैं। तो जैसे कि गाइस हमने इसके दोनों प्लग निकाल दिए हैं, तो इसको कर रहा हूँ मैं लॉक। लॉक हो गई। अब ये गाइस जो बीप करती है, अनवांटेड बीप जो होती है वो नहीं करेगी। दोनों प्लग हमने निकाल दिए हैं। तो गाइस आपकी गाड़ी में ऐसा हो रहा है तो आप भी ऐसे कर सकते हो, दोनों प्लग निकाल दो आगे वाले। ये गाइस मेरे पास है टाटा अल्ट्रोज XT प्लस 2nd वेरिएंट है।